दोस्तों ये देखिए कहाँ बैठी हैं झूले में। ये एक उधर बोल रहा है अभी अंधेरा हो गया है, शाम का वक्त है। ये देखिए मुर्गियाँ, और नीचे बारिश भी हो रही है हल्की हल्की। मुझे इनके लिए ना और टहनियाँ लगानी हैं इसमें, ताकि ये आराम से बैठ सकें। उधर है थोड़ा बहुत। ये इन्हें देखिए ये क्या कर रही हैं। ये जितने कीड़े गिर रहे हैं सबका सफाया कर रही हैं। ये देखिए अभी मैं अंदर जाकर दिखाता हूँ इनका सेटअप अच्छे से। ये देखिए ये तो डर के भाग गई। दरवाज़ा बंद करना होगा, नहीं तो ये भाग जाएंगी इसमें से। ये देखिए ये पीला वाला नहीं भागता है। दोस्तों ये थोड़ा थोड़ा टाइम हो चुका है, ये डरता नहीं है। ये देखिए कहाँ चढ़ रहा है, और वो दोनों अभी थोड़ा डरते हैं। तो ये देखिए उधर जाकर बैठे हैं। ये है मेरी फिंसेज, ये मुर्गियाँ। अभी कल इनके लिए और भी टहनियाँ लगाना है ताकि ये आराम से बैठ सकें इसमें। दोस्तों ये है छोटा सा सेटअप, मैंने खुद बनाया है इसे। इनको डिस्टर्ब नहीं करते हैं और कल लगाएंगे टहनियाँ इसमें। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, और तब तक के लिए सो जाते हैं। धन्यवाद।